और मध्य प्रदेश में फिर बदला मौसम का मिजाज। कई जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। 25 जिलों में आंधी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि पचमढ़ी, सीहोर, बालाघाट में भी बारिश हुई। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण ये मौसम बदला और मौसम के मिजाज के बदलने से अब किसानों को भारी नुकसान भी हो रहा है। लगातार मौसम के बदलने के बाद तेज आंधी, बारिश और ओलावृष्टि भी हुई। मध्य प्रदेश में भी अब ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। लगातार मौसम के बदलाव को देखते हुए किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। जहां फसल भीगने की वजह से अब किसानों को भारी नुकसान भी हुआ है।